नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। पुणी आसूची प्रबल वर्षा ओडिशा महा लघुचाप नहीं सूचना देला पाणीपाग केन्द्र। एथर बंगोपसागर सृष्टि हेब शक्तिशाली लघुचाप 3 दिन बंगोपसागर घनीभूत हेब और डिप्रेसन बा अवपात परिणत हो उपकूल मुहाइब। प्रभाव में राज्य में 5 दिन धरी लगी रगाण वर्षा प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं एवं चेतावनी रखिला पाणीपाग केन्द्र। एपटे आगामी 3 दिन मध्य राज्यर दक्षिण ओडिशा मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर कलाहांडी रायगड़ा गजपति और गंजाम समेत यार पार्श्ववर्ती जिला मानक हालुकार मध्यम धरणर वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात लगी रहिब। एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र नुआ सूचना जारी होइछि। आज अपराह्न राज्य में देखा मिल बिजुली घड़घड़ी वज्रपात 16 जिला को जारी होइछि येलो वार्निंग। घड़घड़ी सांगक वज्रपात थिबारु सतर्क रहिबाकु पाणीपाग विभागरु परामर्श। तेबे बालेश्वर समेत केउ 16 जिला को वज्रपात सह घड़घड़ी नहीं सतर्क रहिबाकु पाणीपाग विभागरु परामर्श जारी होइछि। निश्चय जानतु या सह सृष्टि हेबाकु थिबा लघुचाप क्षेत्र केउ आडकु गति करिबो। ओडिशार केउ सब जिला मानकरे आगकु देखिबा पई मिलिबो प्रबलरु अति प्रबल वर्षा। से भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र एबेठु कोन रिपोर्ट जारी करछि नजर पकांतु। ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करि शेयर करंतु। भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र मिलिथिबा सूचना अनुसार राज्य को आसुची बड़ लघुचाप 5 दिन प्रबलरु अति प्रबल वर्षा हेबो। तेबे आसंता 7 तारिख आगरू राज्य में वर्षार संभावना नथिबा पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि। अधिकांश स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात और हालुका मध्यम वर्षा केतेक स्थान में होइपारे। एपटे आसंता 48 घंटा मध्य दाना बांधिब घूर्णिबलय लघुचाप सृष्टि नहीं सूचना देछि पाणीपाग केन्द्र। पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर संलग्न अंचल में सृष्टि हेब घूर्णिबलय। परवर्ती 3 दिन मध्य बंगोपसागर अंचल में घनीभूत हेब, भीषण रूप नेब, बल गुटाइब और पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति रहिबार संभावना रही। तेबे 8 ରୁ 9 तारिख मध्य यह एक सुदृश लघुचाप क्षेत्र में परिणत हो ओडिशा तथा पश्चिम और उपकूल को मुहाइब। जार प्रभाव में ओडिशा समेत पश्चिमबंग में जारी रहिब प्रबलरु अति प्रबल वर्षा। 10 ରୁ आरंभ होइजिबो राज्य में प्रबलरु अति प्रबल वर्षा। एपटे आगामी किछि घंटा मध्य राज्यर केतेक जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपातर संभावना रही। आज अपराह्न संध्या मध्य बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयागढ़, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कलाहांडी, नवरंगपुर, कोरापुट और मालकानगिरी जिलार अधिकांश स्थान में देखा मिलपारे बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात। तेणु वज्रपात समय सतर्क रहिबाकु पाणीपाग विभागरु परामर्श। उपकूल किछि जिले में हालुका मध्यम वर्षार संभावना रही। राज्यर दक्षिण में बढ़िब 5 ରୁ वर्षा परिमाण। मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, रायगड़ा और गजपति जिले में 5 ରୁ 8 तारिख मध्य अधिकांश स्थान में प्रबल वर्षा रहिब। येलो वार्निंग सह 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर मध्य वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र सूचना दै।